हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है आपका अपने चैनल फार्मा@जावला पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे खांसी की या जुखाम का हम इलाज कैसे कर सकते हैं। अक्सर पेशेंट्स को जब खांसी, जुखाम, नाक बहता है, सांस लेने में तकलीफ़ होती है, गले में दर्द होता है, नाक बहती हो, तो पेशेंट या जिसको किसी को भी दिक्कत हो वो दवाइयों की तरफ भागता है कि कौन सी दवाई लेनी चाहिए और कौन सी नहीं। तो हम खांसी जुखाम को ठीक करने के लिए जो जनरल दवाई दी जाती है वो एंटीबायोटिक और कफ सिरप। तो एंटीबायोटिक में ऑगमेंटिन, टेट्रासाइक्लिन, अजिथ्रोमाइसिन ये मोस्टली प्रिस्क्राइब की जाती हैं और अकॉर्डिंग टू पेशेंट्स कंडीशंस। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कफ सिरप है कोरेक्स डीएक्स, इसका ये काम कैसे करती है, क्या कंपोजिशन है, कौन कौन से साल्ट इसके अंदर हैं, क्या साइड इफ़ेक्ट है, कितनी डोज हमें लेनी चाहिए और क्या क्या हमें प्रिकॉशंस रखनी चाहिए, कम्प्लीटली हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। फर्स्ट ऑफ ऑल हम डिस्कस कर रहे हैं कंपोजिशन क्या है कोरेक्स डीएक्स कफ सिरप के अंदर, कंपोजिशन क्या है, कौन कौन से साल्ट है। तो इसके अंदर दो साल्ट है मेनली, डेक्स्ट्रोमेथोर्पन और सीपीएम क्लोरफेनरामाइन। जो डेक्स्ट्रोमेथोर्पन है वो एंटी टिश्यू का काम करता है और खांसी को रोकता है, और जो सेकंड है क्लोरफेनरामाइन ये एंटी एलर्जिक है, H2 एंटी हिस्टामिन्स है। तो ये जो एलर्जी से खांसी होती है उसको रोकने में बहुत ही इफ़ेक्टिव है। तो ये दो मेन कंपोनेंट हैं, डेक्स्ट्रोमेथोर्पन एंड क्लोरफेनरामाइन। अब ये काम कैसे करते हैं दोनों साल्ट। जो डेक्स्ट्रोमेथोर्पन है ये एंटी टिश्यू है, खांसी को रोकता है, गले में दर्द है, सांस लेने में तकलीफ है तो डेक्स्ट्रोमेथोर्पन बहुत ही इफेक्टिव है। और जो क्लोरफेनरामाइन है ये एंटी एलर्जिक है, H2 एंटी हिस्टामिन क्लासिफिकेशंस के अंदर आता है। तो जो एलर्जी से खांसी है या नाक बह रहा है तो उसको रोकने में बहुत ही इफेक्टिव है। जिन पेशेंट्स को बार बार छींकें आती हैं तो क्लोरफेनरामाइन साल्ट बहुत ही लाभदायक है। तो दोनों मिलकर ये खांसी, नाक बहने में नाक को बहना रोकना और गले में दर्द, सांस लेने में तकलीफ को रोकते हैं। ओके, तो अब है साइड इफ़ेक्ट ऑफ कोरेक्स डीएक्स सिरप। साइड इफ़ेक्ट, कॉमन साइड इफ़ेक्ट क्या हैं? नोजिया, वोमिटिंग, एब्डोमेन पेन या एलर्जी। अगर किसी को डेक्स्ट्रोमेथोर्पन से एलर्जी है तो इस कोरेक्स डीएक्स सिरप को बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए, ये आपके लिए घातक सिद्ध हो सकता है। जो पेशेंट शराब पीते हैं, ड्रिंक करते हैं, उनको भी नहीं ये सिरप बिल्कुल भी नहीं लेनी चाहिए। अब हैं क्या क्या प्रिकॉशंस हमें रखनी है इस सिरप को लेते हुए, वन बाय में हम डिस्कस करें। फर्स्ट ऑफ ऑल ये दवाई डॉक्टर की सलाह से ही लेनी चाहिए। सेकंड, शराब बिल्कुल भी नहीं पीनी चाहिए। थर्ड है, अगर आपको डेक्स्ट्रोमेथोर्पन से एलर्जी है तो आपको बिल्कुल भी ये दवाई नहीं लेनी चाहिए। और जो फोर्थ है, ज़्यादा क्वांटिटी में भी नहीं लेनी चाहिए, ये घातक सिद्ध हो सकती है। अब है इसकी डोज क्या रहेगी। डोज डॉक्टर डिसाइड करेगा अकॉर्डिंग टू कंडीशन। जनरल डोज है 5 ml सुबह शाम बीडी, दिन में 2 बार। और इस वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं कोरेक्स डीएक्स सिरप। अक्सर पेशेंट जब कोरेक्स डीएक्स सिरप लेता है तो उसके मन में कन्फ्यूजन रहता है, क्या इससे नींद आती है? जी, इससे बिल्कुल भी नींद आती ही है। इसके अंदर जो डेक्स्ट्रोमेथोर्पन साल्ट होता है उसमें या और क्लोरफेनरामाइन साल्ट है, दोनों में सेडेशन एक्शन है। तो जो पेशेंट्स कहीं मशीन्स पे काम कर रहे हैं तो उनको ये सिरप नहीं लेनी चाहिए क्योंकि उनको नींद आ सकती है। जो मेजर साइड इफ़ेक्ट है वो नींद आना ही है कि पेशेंट को नींद ज़रूर आ सकती है। ओके, तो दोस्तों थैंक यू। वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।